स्वामी जी, उसके लिए संतुष्ट तो रहेंगे मोटिवेशन जीवन में। ज़रूरत है। और वो मोटिवेशन कहाँ मिलेगा? आपके साथ जो लोग जुड़ेंगे वो मोटिवेशन भी ज़रूर मिलेगा। तो हर दिन ये मोटिवेशन के लिए स्वामी जी कलेक्टिव योग या ये प्राणायाम प्रोटोकॉल हो सकता है कोई, और इसे कैसे अपनाया जा सकता है? हाँ, देखो, हम आसन, व्यायाम, प्राणायाम, योग, यजन, भजन, कीर्तन, इंटीग्रेटेड योग प्रैक्टिसेस को हम नाम देते हैं। हम तो योगिक जॉगिंग भी कर रहे हैं, तो भी देखो हम प्राणायाम कराते हैं, लंबे लंबे सांस। हम योगिक जॉगिंग करा रहे हैं तो भस्त्रिका कपाल भाती साथ साथ चल रहा है। हम ताड़ासन करा रहे हैं, लो ताड़ासन करवा रहे हैं, भस्त्रिका कपालभाति चल रहा है। तिर्यक ताड़ासन करा रहे हैं, भस्त्रिका कपालभाति साथ साथ चल रहा है। तो आसन, व्यायाम, प्राणायाम, ध्यान सब अंतर्मुखता के साथ, नाम जप के साथ, रामाय नमः, कृष्णाय नमः, हनुमते नमः, ओम नमः शिवाय।